बड़े हो गए सब के सब। भाई भूखे हुए हैं सब। चारा डालने का टाइम है सबों का, सुबह का समय। कितना सा कुछ 10 के अंदर बाकी का साइड बन रहा है, मेरा काम चल रहा है। ये हरा चारा है जो कि दोपहर के समय में देते हैं। इन सबों को फील्ड टाइम देते हैं। सुबह दोपहर में हरा चारा डालते हैं। कितनी खूबसूरत और हेल्दी, सबके सब हेल्दी है। 3 से 4 महीने के बच्चे हैं, 20 प्लस है। एक छोटा सा ये भी बन रहा है, ये भी काम हो रहा है अभी। और देखिए ये सबको, इसमें भी छोटे बच्चे हैं। इन लोग का डोर खुल चुका है। ये इस सब में रहते हैं, ये सब ये बड़े लोग हैं तो इसमें रहते हैं। देखिए प्रेग्नेंट फीमेल है सारे। और देखिए वेट भी देखिए। सारे चतरा झारखंड में फार्म है, NPP फार्म। छोटा सा फार्म है। अगर किन्हीं को पिगलेट चाहिए तो कांटेक्ट करें, सब हेल्दी पिगलेट्स मिलेंगे। अंदर जाओ, अंदर जाओ। ये सभी सेल होने के लिए रेडी हो गए हैं। 10 से 12 केजी करके इन लोगों का वजन है। हवा ना आवे ठंड के मौसम के बचाव के लिए सब। ये देखिए छोटा सा डैम, पिग फार्म के साथ एक अच्छा सा बिजनेस है ये। जो इससे वेस्टेज इन लोगों का होता है वो इसी में जाता है और इसमें फिश फार्मिंग किया जाता है। वो एक छोटा सा उधर भी है। जो फार्मर भाई पिग फार्म के साथ फिश फार्मिंग करना चाहते हैं तो फार्म के पीछे एक छोटा सा गड्ढा बनवाएं और उसमें मछली का पालन कर सकते हैं। एक साथ 2 बिजनेस। उसमें कोई मेहनत नहीं है, एक बार डालिए और साल भर के बाद उसको निकाल लीजिए। ये देखिए ये लोगों का भी खाने का टाइम हो गया है, सब खाने के लिए खड़े हो चुके हैं। ये खाने के लिए मांग रहे हैं। तो बहुत बड़ी है, इसको बहुत ज़्यादा भूख लगता है। ये 10 से 12 बच्चे एक टाइम में देते हैं।